दोस्तों, ये खूबसूरत से फूल कैलेंडुला फ्लावर प्लांट्स हैं। इसे पॉट मैरीगोल्ड फ्लावर प्लांट्स भी कहते हैं। यह बहुत गुणकारी सजावटी और औषधीय हर्बल प्लांट है। एक अच्छा परागणकर्ता होने के साथ साथ इसके फूलों का उपयोग ट्रेडिशनल मेडिसिन में, कॉस्मेटिक्स, परफ्यूम्स, फ्रेग्रेंस ऑयल्स में और हर्बल चाय बनाने में भी किया जाता है। हिंदू धर्म में यह पौधा बहुत पवित्र माना जाता है तथा दृढ़ता, आनंद और मंगलमयता का प्रतीक है। इसे हर्ब ऑफ द सन यानी कि सूर्य की जड़ी बूटी कहते हैं।